आज कलच होगा मेरी जान। मेरा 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 गाइस, गेम की आवाज रिकॉर्ड नहीं हुई इसलिए गेम की आवाज मैं निकालूंगा। एक नोक हुया, किधर गया इसकी साउंड थोड़ा लेट हो गया उसके लिए सॉरी। अरे मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ। अरे इसकी भैंस के दांत अबे कितने बंद अबे भाई साहब ले भाई इस वॉक में भाई साहब मजे आ गए। और यहाँ पे देखो राइट साइड में भाई साहब कैसे भाग रहा है तेरी अम्मा की कसम। मार डाला, क्लच कर डाला। इसी बात पे कमेंट सेक्शन के अंदर लाइक करो, मेरा मतलब लाइक को कमेंट अबे कर लो यार कुछ भी।